तो आप भी और अपने पीली दातों से बहुत ज़्यादा परेशान आपके दातों के अंदर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव पन रहता है और आपके दातों के अंदर बहुत ज़्यादा कीड़े लगे होते हैं आपके दात बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है कुछ भी खा आपके दाट एकدم सही हो जाएंगे अच्छिसे आपको फूरी रेमेडी बताऊओए गता है ये असने तरीक्वेसे की घर हो सांद हो जाएंगे सकांद क्विश्वाइदि आपके रिखने पाते होगे आपके आपके सबसीर ARE UP तो आपको यह समझी चैना वह सारी खतम हो जाएंगे भाब एक एस रमेडि को अर्डें को कि यह सब कर लिए जैसे हमारे मसूडे छिल गए हो तो आपने एक बार अध्रक के यह वाली रेमेडी ट्राय करने तो मैं आपको खुद बता रही हूं कि आप बोलोगी कि हां सही में रेमेडी काम करती है और बताऊंगी किस तरीके से इसको अपलाए करना है तो यहां देख सकते हैं अध्रक को क करने बाद में इसको अच्छे से कर लेंगे इस्तरीके से सब्सक्राइब है कि जब हम अध्रक अपने परखव जानि आपके बहुत के कि आदत Charles आपके आपने डाथ़ produits हमाने स्टार्ट हो जाते हैं आक कि दातों कि एक्ट्रा चीज़े खाते हैं एकट्रचत शीज़े करने इस वज़ це दीद ऐसे alcanz प्रट्रेमानnahme रहे हैं सब्सक्राइब निकाल डिया ते समान तारी की जाएं श्याट कर दो में अब तारी में वह को अधना है वाँ में श्यार की अबर काट्री इस पतले हैं बना लोगे मैं खुद बता रहे हूं आपको इसको ऐसा मैंने पहले बताया था regular use नहीं करना है एक दिन च्छोड़के एक दिन यूज करना है अगर आपके smell आती है अगर आपके आपके मुँं में कितनी भी भैंकर स्मेर आती हो वो एकदम ठीक हो जाएगी मैंने इसके अंदर नमक डाल दिया नमक भी आपको पता इऊँगा नमक से भी हमारे दाथ बहुत ज़्याद सफेद होते हैं जैसे कलर जैसे नमक का सफेद होता है वैसे हमारे दात मोतियों की तरह चमकने लगना स्टार्ट हो जाएंगे तो यहां देख सकते हैं कौंटिटी हमें नमक की कम रखनी है अगर आप नमक की कौंटिटी ज्यादा रखोगे तो आपके मसोडे फूलने की दिक्कत हो जाएगी तो मैं सज़स्ट करूँगी कि आप जो नमक की quantity हो थोड़ा कम रखे यहां नीबू डाला है नीबू से भी क्या होता है कि विटामिन C भरपूर होता है और यह जो हमारे उपर की जो गंदी वाली लेयर होते हैं जो पीली वाली और जो एक्स्ट्रा लेयर होती है बहुत लोग बैदाथ इस शेप में तो आप सकते होता है गया को सब्सक्राइट बैदात को यहां अब कि यह यह यं दर डालीए आप कोई से गर्चाइब चला resulting कि दाली है तो यहां देख सकते हैं अप इसको जरू टाय करें तोँटा च्छे